हेलो स्टूडेंट्स, आज के इस वीडियो में हम करेंगे मिस स्पेल्ट वर्ड्स जो कि एग्जाम्स में हमें पूछे जाते हैं। कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स में एसएससी, सीजीएल, आईबीपीएस, पीओ, हर एक कॉम्पिटिटिव एग्जाम में आपको ऐसे क्वेश्चंस 100% मिलेंगे और वो भी 2 से 3। ज़्यादा हो सकते हैं, इससे कम नहीं पूछे जाते हैं। तरीका अलग अलग होता है इन क्वेश्चंस को पूछने का। बहुत सी बार क्या करते हैं, आपको एक पूरा सेंटेंस दे देते हैं, उसमें 3 से 4 मिस स्पेल्ट वर्ड्स होते हैं और नीचे ऑप्शंस होता है कि कौन सा वर्ड इनमें से मिस स्पेल्ट है, मतलब उसकी जो स्पेलिंग है वो करेक्ट नहीं है। ठीक है, तो इस वीडियो के अंदर हम दूसरे पैटर्न में देखेंगे और इससे जो अगला वीडियो होगा वो हम सेंटेंस वाले पैटर्न में देखेंगे। इस वीडियो में हमें 4 ऑप्शंस दिए हुए हैं क्वेश्चन के, उसमें से हमें सही स्पेलिंग वाला जो भी ऑप्शन है वो फाइंड आउट करना है। अब इसमें अजीब चीज़ क्या होती है कि जो चारों स्पेलिंग होती हैं वो ऑलमोस्ट एक जैसी होती हैं, पर चारों की चारों स्पेलिंग सही नहीं होती हैं। हमें उन्हें सही स्पेलिंग उसमें से पता करनी होती है, तो यही काम हमें इसमें करना है। तो इसमें हम कुछ पहले प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर्स में से जो पूछे गए थे मिस स्पेल्ट वर्ड्स वो हम इस वीडियो के अंदर देखेंगे, ताकि अगर इस साल वो रिपीट होते हैं या आने वाले सालों में तो हमें इजी रहे। पहला क्वेश्चन क्या है कि इसमें 4 मिस स्पेल्ट वर्ड्स देखो हमें दे रखे हैं, डेबिलिटेट, इम्पैकेबल, इनकलकेट और हरास। अब इसमें से हमें पता लगाना है कि सही स्पेलिंग कौन सी है। इनकलकेट भी नहीं है, यहाँ पे सी आता है, हरास भी नहीं है, इम्पैकेबल भी नहीं है, सही स्पेलिंग है डेबिलिटेट की। अब डेबिलिटेट का मतलब क्या होता है? डेबिलिटेट का मतलब होता है किसी को जब हम बिल्कुल मतलब कि पैरालाइज कर देते हैं, दुर्बल बना देते हैं, डिसेबल कर देते हैं, वीक हम कह सकते हैं कर देते हैं। तो हिंदी में अगर मैं इसे लिखूं तो मैं लिखूंगी दुर्बल करना। डेबिलिटेट का मतलब ये होता है और इसकी सही स्पेलिंग ये ही होती है, DEBILITATE। सो फर्स्ट ऑप्शन इज करेक्ट। सेकेंड वन, अब इस वाले क्वेश्चन में आप देखो कि चारों स्पेलिंग्स एक जैसी हैं। बहुत ज़्यादा मुश्किल हो जाता है, ये कंफ्यूजिंग होता है, माइंड बॉगलिंग होता है कि कौन सी स्पेलिंग इसमें से ठीक हो सकती है। तो अगर हमें सही स्पेलिंग याद है या उस वर्ड का मीनिंग पता है तो हम इसमें से पता लगा सकते हैं। तो ये चीज़ आप किस तरीके से अच्छी कर सकते हैं, जितने ज़्यादा वर्ड्स आप पढ़ेंगे दिन में, वोकैबुलरी आपकी अच्छी होगी, उतना ही आपको मदद मिलेगा एग्जाम के अंदर ऐसे वर्ड्स में से एरर फाइंड करने का। तो ये जो वर्ड है, रियल वर्ड क्या होता है? ये होता है कनोजर, जिसका मतलब होता है कोई भी विशेषज्ञ होता है, सैम्पलर होता है वो। और इसकी करेक्ट स्पेलिंग होती है COONNOISSEUR, CONNOISSEUR। दिस वन इज द करेक्ट स्पेलिंग और इसका मतलब होता है विशेषज्ञ। फाइन, आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्या है? नेक्स्ट है मनूअर। सो अब इसमें देखिए, आप सारी स्पेलिंग्स में क्या करते हैं, अल्फाबेट्स इधर के उधर कर देते हैं ये लोग, जिससे जो प्रोनाउंसिएशन है वो सेम होता है। आप नहीं पता लगा पाते कि कौन सी प्रोनाउंसिएशन ठीक है। तो इसका करेक्ट प्रोनाउंसिएशन होता है MENEUVER। दिस इज द करेक्ट प्रोनाउंसिएशन और इसका मतलब होता है कोई भी पैंतरे, मतलब कि पैंतरेबाज हम कह सकते हैं, या कोई तिकड़म भिड़ाना कह सकते हैं, जो कोई भी काम इजीली कर लेता है कोई ना कोई पैंतरा लगा के, तो उसे हम बोलते हैं मैनुअर। मैं हिंदी में ही लिख देती हूँ ताकि आपको याद रहे, पैंतरेबाजी। फाइन, फोर्थ ऑप्शन की तरफ चलते हैं हम। फोर्थ क्वेश्चन है पायस। अब इसमें पायस की 4 स्पेलिंग देख रखे हैं, आप देखेंगे कि सभी का प्रोनाउंसिएशन पायस है। और पायस का मतलब क्या होता है? जो रियल पायस होता है दैट इज पवित्र होता है, उसका मतलब होली। सो यहाँ पे जो सही स्पेलिंग होगी वो होगी PIOUS। दिस इज द करेक्ट स्पेलिंग और इसका मतलब होता है बहुत ही ज़्यादा प्योर चीज़ जो होती है, चेस्ट होती है, सेक्रेड होती है, उसे हम बोलते हैं पायस, पवित्र। फिफ्थ वन, अब ये हमें देख के समझ में आ रहा है कि ये डायरिया की बात हो रही है, ये एक तरीके की बीमारी होती है, बट इसकी करेक्ट स्पेलिंग क्या होती है? यहाँ पे देखिए, R में और EO में, इन्हीं में उलटफेर करके आपको स्पेलिंग में कंफ्यूज करने की कोशिश की गई है। तो आपको सही स्पेलिंग यहाँ बतानी है। इसकी सही स्पेलिंग है DIARRHOEA, DIARRHOEA।
EA, दिस इज द करेक्ट आंसर। और इसका मतलब होता है जब आपको हम कह सकते हैं कि लूज मोशंस हो जाते हैं। फाइन, मूविंग टू द नेक्स्ट वन। पहले के एग्जाम्स में ये बहुत आए हुए हैं, पिछले एग्जाम पेपर्स में से ही हमने ये वाले सारे क्वेश्चंस पिक किए हैं, तो आप इन्हें ध्यान से देख लीजिए। नेक्स्ट वन इज सेंचुरीज। सेंचुरी क्या होता है? सेंचुरीज की स्पेलिंग देखते हैं हम सबसे पहले क्या होती है। SANCTUARIES। सेंचुरीज कौन सा हुआ फिर यहाँ पे? SANCTUARIES, दिस इज द करेक्ट स्पेलिंग। और इसका मतलब होता है कोई भी टेम्पल कह सकते हैं, मंदिर, या कोई भी शेल्टर, रहने की जगह। तो हम इसे हिंदी में लिखेंगे शरण स्थान। ठीक है, ये हो गया। अगला देखते हैं, मोनोलॉग। व्हाट इज मोनोलॉग? मोनोलॉग में आप देखिए इन्होंने क्या गड़बड़ की हुई है। यहाँ GUE वाले जो L के बाद के वर्ड्स हैं उनमें इन्होंने गड़बड़ की हुई है कि इससे हमें कंफ्यूज करने की कोशिश की है। तो मोनोलॉग की सही स्पेलिंग होती है MONOLOGUE। MONOLOGUE, ये भी नहीं है MONOLOGUE सेकेंड वन, तो ये सेकेंड वन जो है वो ठीक है। और इसका मतलब होता है स्वागत भाषण। जब हम किसी के स्वागत में कोई भाषण कहते हैं तो उसे हम मोनोलॉग कहते हैं, स्वागत भाषण। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। हायरार्की, नेक्स्ट वर्ड क्या है? हायरार्की। हायरार्की की स्पेलिंग में इन्होंने कहाँ पे गड़बड़ की हुई है? इन्होंने RRAR वाले सेक्शन में, इस वाले सेक्शन में इन्होंने उलटफेर की हुई है कि RRAR आएगा, RAR आएगा, क्या चीज आएगी इसमें? और स्टार्टिंग में भी EI स्टार्टिंग में लिखा है, यहाँ पे IE लिखा है। तो करेक्ट स्पेलिंग जो होती है हायरार्की की होती है HIERARCHY, जिसका मतलब होता है सीक्वेंस। सीक्वेंस क्या मतलब? कोई भी सिस्टम है जिसमें लोग काम कर रहे हैं और वो अलग अलग पोजीशंस पे हैं। जितना ज़्यादा मतलब कि उनकी जिस तरीके की रैंक होती है तो उसे हम एक हायरार्की बोलते हैं। ठीक है, तो उनकी पोजीशन डिपेंड करती है कि वो कितने ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। कहीं भी आप काम कर रहे हो, वहाँ पे मैनेजर होगा, CEO होगा, बॉस होगा, तो ये क्या होती है? ये एक प्रॉपर हायरार्की होती है। नेक्स्ट वन क्या है? नेक्स्ट वन है इरोनियस। इरोनियस मतलब क्या होता है? इरोनियस मतलब होता है कोई भी गलत चीज। अब इन्होंने यहाँ पे स्पेलिंग्स में RR में और NEO वाले सेक्शन में गड़बड़ कर रखी है, इनको उल्टा सीधा करके आपको कंफ्यूज करने की कोशिश की है। तो इसकी जो करेक्ट स्पेलिंग होती है वो होती है ERRONEOUS। सो फर्स्ट ऑप्शन यही है, सो दिस इज द राइट आंसर। और इसका जो मतलब होता है वो मैं हिंदी में लिख देती हूँ, गलत। कोई भी चीज गलती, रॉन्ग, इनकरेक्ट, ट्रुथलेस, इनएक्यूरेट, फॉल्टी, ये सभी चीजें इरोनियस मतलब होता है इन सभी का। ठीक है, अगला वाला देख लेते हैं अपन, पर्सिमोनियस। व्हाट इज पर्सिमोनियस? पर्सिमोनियस होता है कोई भी किफायती चीज। अब ये वर्ड हमें पता है कि ये पर्सिमोनियस वर्ड है, बट इसकी करेक्ट स्पेलिंग क्या है? चारों एक जैसे प्रोनाउंस हो रहे हैं, गड़बड़ किया है इन्होंने ER और AR में और NIOUS इन वाले सेक्शंस में, ताकि ज्यादा कंफ्यूजन हो। सो इसकी करेक्ट स्पेलिंग होती है PARSI MONIOUS। दिस इज द करेक्ट आंसर। और इसका मतलब होता है, मैं लिख देती हूँ हिंदी में, किफायती, हम कह सकते हैं इकोनॉमिकल जो चीज होती है वो। ठीक है, किफायती मतलब हो गया इसका। 11th की तरफ चलते हैं हम, क्वेश्चन नंबर 11th। क्वेश्चन नंबर 11th है कोमैमोरेट। अब कोमैमोरेट जो वर्ड है, इनमें इन्होंने क्या कर रखा है? इन्होंने ये MM वाले सेक्शन में हमें कंफ्यूज करने की कोशिश की है। MM आएगा, MM आएगा, क्या चीज़ है जो यहाँ पे उल्टी पुल्टी की है? और सही स्पेलिंग क्या होती है वो हम जानते हैं। जो सही स्पेलिंग होती है वो है COMMEM MORATE। दिस इज द करेक्ट ऑप्शन। और इसका मतलब होता है कि कोई भी चीज़ के लिए मनाना या फिर सेलिब्रेट करना हम कह सकते हैं, स्मरण करना। ठीक है, सो मैं यहाँ पे लिख देती हूँ कि सेलिब्रेट करना, मनाना, सेलिब्रेट। ओके, नेक्स्ट वन है एक्यूजेशन।
एक्यूजिशन का मतलब क्या होता है? एक्यूजिशन का मतलब होता है हम जब किसी चीज़ को वर्शिप करते हैं, किसी चीज़ की पूजा करते हैं या कोई चीज़ हमें प्राप्त हो जाती है, तो दैट इज एक्यूजिशन। सो एक्यूजिशन की सही स्पेलिंग होती है ACQUISITION, दिस वन। और इसका करेक्ट मीनिंग होता है प्राप्ति, किसी भी चीज़ की प्राप्ति। एग्जाम में ये ही चीज़ है जो आपको कंफ्यूज करेगी, जिसमें आपको बहुत ही ज़्यादा ध्यान रखना है। बहुत सी बार हम जल्दबाजी में ये गलतियां करके आ जाते हैं, तो ज़्यादा से ज़्यादा वर्ड्स आपको प्रैक्टिस करने हैं जिससे आपकी जो स्पेलिंग मिस्टेक है वो ना हो, और साथ ही साथ उनके मीनिंग्स भी आपको पते होने चाहिए, क्योंकि जब आपसे सेंटेंस के अंदर पूछा जाएगा तो आप इनमें गलतियां कर सकते हैं, क्योंकि दो वर्ड्स होते हैं, स्पेलिंग सही होती है उनकी, बट उसमें जो उसका यूज़ होता है उस वर्ड का वो अलग अलग होता है। स्पेलिंग दोनों की ठीक होगी बट दोनों के मतलब अलग अलग होंगे, तो आपको वहाँ पे करेक्ट मीनिंग वाला वर्ड डालना होगा। यही सब चीज़ें जो होती हैं वो एग्जाम में ट्रिक्स होती हैं, ये जो हमसे पूछी जाती हैं हमें कंफ्यूज करने के लिए और हमारी नॉलेज को जानने के लिए। नेक्स्ट वन है क्विंट एसेंस। व्हाट इज द मीनिंग ऑफ क्विंट एसेंस? क्विंट एसेंस मतलब होता है कि जो कि बहुत ज़्यादा परफेक्ट होता है और किसी भी परफेक्शन का एग्जाम्पल होता है, उसे हम बोलते हैं क्विंट एसेंस। जैसे इसके सिनोनिम्स होते हैं किसी भी चीज़ की रिप्रेजेंटेशन या इस तरीके की वो चीज़ दिखती है, एपिटम कह सकते हैं हम उससे, जैसे उसको हम क्विंट एसेंस कहते हैं। क्विंट एसेंस का रियल स्पेलिंग क्या होता है? होता है QUINT, क्विंट, QUINT, क्विंट, एसेंस, ESSENCE। सो दिस इज द करेक्ट आंसर। यहाँ पे भी देखिए आप ENCANCE इसमें ही गलती कर रखी थी और स्टार्टिंग में AI और IN में आपको गड़बड़ करके दी हुई थी, तो इसकी जो सही स्पेलिंग है वो है क्विंट एसेंस, और इसका मतलब होता है किसी भी चीज़ का परफेक्शन हम कह सकते हैं। फाइन, मैं एपिटम लिख देती हूँ। नेक्स्ट वन इज स्कैरसिटी। अब स्कैरसिटी मतलब होता है किसी भी चीज़ की कमी। सो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि कम मतलब कि यहाँ पे गलती किस वाले एरिया में है। गलती है यहाँ पे RETY, CITY, SITY और CITY। अब इनमें से हमें फाइंड आउट करना है कि कौन सा ऑप्शन जो है वो सही है। द स्पेलिंग इज SCARCITY, SCARCITY ये सेकेंड ऑप्शन है, सो दिस इज द करेक्ट ऑप्शन और इसका मतलब होता है कमी। मूविंग टू द नेक्स्ट वन, क्वेश्चन नंबर 15। क्लैंडस्टाइन। व्हाट इज द मीनिंग ऑफ क्लैंडस्टाइन? क्लैंडस्टाइन का मतलब होता है कोई भी सीक्रेट चीज, कॉन्फिडेंशियल चीज, उसे हम बोलते हैं क्लैंडस्टाइन। सही स्पेलिंग होती है, हिंदी में हम बोलते हैं गुप्त। कोई भी चीज गुप्त होती है, अवैध होती है, इलीगल होती है, उसे हम क्लैंडस्टाइन बोलते हैं। सही स्पेलिंग होती है यहाँ पे हमें सबसे पहले जो एरर है वो देखना है कि किस में दिखाया गया है। ये जो INE और ENE वाली चीज है इसमें हमें गलती है जो कि हमें फाइंड आउट करनी है, और यहाँ पे I और E यही चीज़ होती है। IE की ही चीज़ों को आगे पीछे करके प्रोनाउंसिएशन सेम रहता है पर उनका मीनिंग जो है वो अलग हो जाता है। तो यहाँ पे जो क्लैंडस्टाइन की सही स्पेलिंग है वो है CLANDESTINE। दिस इज द सेकेंड वन और इसका मतलब होता है गुप्त, कोई भी सीक्रेट चीज। फाइन, मूविंग टू द नेक्स्ट वन, क्वेश्चन नंबर 16। एलिविएट। व्हाट इज द मीनिंग ऑफ एलिविएट? एलिविएट का मतलब होता है कोई भी चीज को कम करना, डिक्रीज कर देना, रिड्यूस कर देना, हल्का कर देना। सो इसकी जो सही स्पेलिंग होती है उसमें मिस्टेक कहाँ पे है? यहाँ पे मिस्टेक है EA वाली चीज में और लास्ट वाले सेक्शन में, दैट इज IA, या फिर I नहीं आएगा या फिर VA आएगा। आप इन सभी को प्रोनाउंस करके देखिए, सब एक तरीके से ही प्रोनाउंस हो रहे हैं, तो इसीलिए आपको सही स्पेलिंग का पता होना बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। जितने ज्यादा वर्ड्स आप डेली पढ़ेंगे, उनकी स्पेलिंग्स को देखेंगे कि क्या क्या स्पेलिंग्स हैं, स्पेलिंग्स में डिफरेंट क्या है, और अगर उनमें स्पेलिंग्स में कोई डिफरेंस आता है तो क्या उनका मीनिंग चेंज हो रहा है, ये सभी चीज़ें आपको डेली 10 to 15 वर्ड्स आपको मेमोराइज करने पड़ेंगे। इससे आपकी वोकैबुलरी भी बहुत ज़्यादा इंप्रूव होगी और बाकी जो क्वेश्चंस होंगे उनमें भी आपको ईजीली, मतलब उन्हें आप ईजिली सॉल्व कर पाएंगे। सो नेक्स्ट वन है थॉरली। थॉरली मतलब होता है कि हमारे टीचर्स भी बोलते हैं आपको ये चीज़ थॉरली पढ़ के आनी है। थॉरली मतलब कंप्लीटली हमें वो चीज़ पढ़ के आनी है, बिल्कुल अच्छी तरह से। सो इसकी जो स्पेलिंग होती है वो होती है THORO
RUGHLY। द सेकेंड वन इज करेक्ट। इसमें गलती इसी वाले सेक्शन में थी, RUO, ROU, ROG एंड ROUG। सो इन चारों में से करेक्ट स्पेलिंग है THOROUGHLY, जिसका मतलब होता है बिल्कुल, मतलब कंप्लीटली। फाइन। क्वेश्चन नंबर 18 इज सेपरेट। सेपरेट का मतलब हमें पता है अलग अलग करना, बट इसमें भी इन्होंने क्या किया है, स्पेलिंग में गड़बड़ की है। सेपरेट, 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 चारों का प्रोनाउंसिएशन सेम है। यहाँ पे ई की जगह ए कर दिया है और यहाँ पे ए की जगह ई कर दिया है। ये उल्टा पुल्टा इन्होंने यहाँ पे किया है, ठीक है। सो हमें पता है सेपरेट की स्पेलिंग क्या होती है, SEPARATE, दिस वन। और मतलब होता है इसका अलग करना, किसी भी चीज से आप अलग कर रहे हो किसी चीज को, दैट इज सेपरेट, सेपरेशन, डिस्टिंक्ट, अलूफ, ये सब चीजें। नेक्स्ट वन, मिसोगिनस। ये जो वर्ड्स हैं ये हमें वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन में भी हमने बहुत सारे वर्ड्स ये जो हैं पढ़े थे हमारी वीडियो के अंदर, कि इन वर्ड्स के लिए एक प्रॉपर टर्म भी होती है जो हम यूज़ करते हैं, मतलब एक प्रॉपर सेंटेंस होता है कि इसके लिए हम ये वर्ड यूज़ कर सकते हैं, जैसे मिसोगिनिस्ट। अब मिसोगिनस क्या होता है, एक ऐसा इंसान जो कि विमेन को पसंद नहीं करता पर्टिकुलर में। अब इसकी जो सही स्पेलिंग है वो हमें पता होनी चाहिए। मिसोगिनस की सही स्पेलिंग होती है MISOGYNOUS। द सेकेंड वन इज द करेक्ट ऑप्शन। इन्होंने गलती कहाँ कर रखी थी, Y और I के अंदर इन्होंने उल्टा पुल्टा कर रखा था और GY में GI लिख रखा था। सो इधर ही हमें ध्यान देना है कि कौन सी स्पेलिंग जो है वो ठीक है। द करेक्ट स्पेलिंग इज MISOGYNOUS। दैट मीन्स हेटिंग वुमेन इन पर्टिकुलर, जो मतलब कि औरतों को बिल्कुल भी पसंद नहीं करता है पर्टिकुलर में। सो अगर आपको वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन में ये क्वेश्चन आता है कि द वन हु हेट्स विमेन इन पर्टिकुलर, तो आप लिखेंगे मिसोगिनिस्ट। करेक्ट। लास्ट वन देखते हैं क्या है, 20th क्वेश्चन, एंटीसेप्टिक। एंटीसेप्टिक आपको पता है आप दवाइयाँ लेते हो, एंटीसेप्टिक किस चीज़ के लिए लेते हो, कि आपका जो घाव है वो ज़्यादा बड़ा ना हो, वो सड़े ना, तो उसको रोकने के लिए एक दवाई लेते हैं हम एंटीसेप्टिक। तो एंटी की तो स्पेलिंग होती है ANTI, ये हमें पता है, और सेप्टिक की स्पेलिंग होती है SEPTIC। तो हमने दोनों को मिलाया, एंटीसेप्टिक हमारी स्पेलिंग यहाँ पे बन गई। ध्यान रखना है सेप्टिक की स्पेलिंग CEPTIC नहीं होती है, इट्स SEPTIC। सो दिस इज द करेक्ट आंसर। और इसका मतलब होता है कि रोगाणुरोधक, हिंदी में अगर हम बोले रोगाणुरोधक। फाइन। कोई भी चीज़, कोई भी घाव है उसको सड़ने से जो चीज़ रोकती है, जो दवाई, उसे हम एंटीसेप्टिक बोलते हैं। अब ये कुछ क्वेश्चंस किए हमने इस पैटर्न में कि 4 ऑप्शंस दिए हुए थे जिसमें से हमें करेक्ट स्पेलिंग बतानी थी। नेक्स्ट जो वीडियो है वो हम करेंगे कि एक पूरा हमें सेंटेंस दिया हुआ है और उसके अंदर 4 मतलब कि पार्ट्स दिए हुए हैं जिसमें से हमें करेक्ट स्पेलिंग जो है वो बतानी है कि कौन से पार्ट में गलती है, स्पेलिंग जो है वो गलत लिखी हुई है। वो वाला वीडियो हम नेक्स्ट में करेंगे और उसमें भी हम पुराने ईयर के क्वेश्चन पेपर्स जो हैं उनमें से ही क्वेश्चंस जो हैं वो यूज़ करेंगे ताकि हमें आइडिया लगे किस तरीके से एग्जाम में क्वेश्चन आता है और हमें अटेम्प्ट करना है। इसके साथ साथ हमारे इस तरीके से पुराने ईयर के क्वेश्चन पेपर्स भी सॉल्व हो जाएंगे। सो आई होप यू लाइक द वीडियो। थैंक यू।